बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर हूँ आपके खिदमत में पाकिस्तान वेदर अपडेट के साथ। नाज़रीन, प्री मानसून बारिशों का नया सिलसिला दाखिल। आज कहाँ पर मूसलाधार बारिश, आंधी, तूफ़ानी हवाएं, ये सब कुछ इस वीडियो में बताऊँगा, तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शुक्रिया। वेदर लवर्स, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत-हाल के मुताबिक सबसे पहले इस वक्त प्री मानसून और मगरबी हवाएं मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होना शुरू हो चुके हैं, जिसके बाद आने वाले 2 से 3 घंटों के दौरान मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक वाले बादल बनने का अमल जारी रहेगा। आज दोपहर के बाद शाम रात के दौरान पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जंग, मियांवाली, सियालकोट, नारोवाल, फैसलाबाद, मुल्तान, शेखपुरा, पिशावर, कोहाट, मरदान, हंगू, हरीपुर, मानसेरा, पाराचिनार, सोवात, चित्राल, शिंगला, कालम, आलमजब्बा, बालाकोट, दीर, बालादीर, लकी मरवर, डेरा इस्माइल खान, बन्नू, मीरपुर, कोटली, मुजफ्फराबाद, गढ़ी दोपट्टा, अस्तौर, इसकरदू, हुंजा वैली में तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। तेज़ हवाएं, आंधी भी चल सकती है। इसके अलावा शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान और मगरबी सिंध में भी चंद मकामात पर बारिश हो सकती है, जबकि मुल्क के दीगर इलाकों में तेज़ हवाएं और झकड़ें चलने के इम्कानात हैं। याद रहे कि बारिशों का ये सिलसिला आज से शुरू होगा, जो कि वक्फे से 22 जून